ऊंचे ऊंचे पहाड़ों के बीच घने जंगल में एक शेरदिल बाघ अपनी गुफा में रहता था। उसी जंगल में एक दयालु हाथी भी रहता था जो सबकी मदद करता था। एक दिन जोरदार बारिश और भूस्खलन से बाघ की गुफा का रास्ता बंद हो गया। बाघ फंस गया और जोर से दहाड़ने लगा। आवाज सुनकर हाथी दौड़ता हुआ आया। उसने अपनी ताकत से बड़े बड़े पत्थर हटाए और बाघ को बाहर निकाला। बाघ हैरान हुआ और बोला, आज से तुम मेरे सच्चे दोस्त हो। दोनों ने साथ मिलकर पहाड़ की चोटी से सूरज डूबते हुए देखा। उस दिन से जंगल में सब जान गए, सच्ची दोस्ती ताकत नहीं दिल से बनती।